हेलो एवरीवन, मैं हूं ऋतुराज एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे पिछले वीडियो में बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में सीएचएसएल में जो टाइपिंग टेस्ट होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था। तो इस वीडियो में हम उन क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे और साथ ही मैं अपना 2 बार जो टाइपिंग टेस्ट दिया है उसका एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करूंगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस क्या थे। तो पहला था कि कितने कैरेक्टर या स्ट्रोक्स टाइप करना है, ये कुमार शुभम ने पूछा था। तो ये डाउट इसलिए अराइज होता है क्योंकि 2016 तक हम लोग को 1750 की स्ट्रोक्स ही टाइप करने के लिए मिलता था और वही टाइप करके हम लोग आ जाते थे। लेकिन 2017 से ये क्या हुआ कि हम लोग को लगभग 2000 की स्ट्रोक्स टाइप करने को मिलने लगा। तो क्या हम लोग को 2000 नहीं 1750 ही टाइप करके आ जाना है? तो इस बारे में हम कहेंगे कि नहीं, आपको बिल्कुल 2000 की स्ट्रोक्स या जितने भी आपको वर्ड्स या लेटर्स मिलते हैं उनको पूरा का पूरा टाइप करके आना है। आप 1750 टाइप करके नहीं आना है। अगर आपको ऐसा कोई बोलता है कि 1750 ही टाइप करके आ जाइए तो ये गलत बात है। आप पूरा का पूरा जितना भी कैरेक्टर्स आपको मिलता है वो पूरा का पूरा टाइप कीजिए। ठीक, तो बिल्कुल एकदम स्पष्ट हो जाइए कि जितना की स्ट्रोक्स आपको मिलता है वो पूरा का पूरा की स्ट्रोक्स आपको टाइप करना है। और जो एरर कैलकुलेशन होता है वो पूरे पे होता है। ऐसा नहीं कि आप 1750 टाइप करके आते हैं तो आपका उसी पे एरर कैलकुलेशन होगा, पूरे पे एरर कैलकुलेशन होता है। इसलिए आप एकदम स्पष्ट हो जाइए कि जितना की स्ट्रोक्स या कैरेक्टर्स आपको मिलता है वो पूरा आपको टाइप करके आना है। राइट। दूसरा क्वेश्चन था कि कीबोर्ड किस कंपनी का होता है। तो वहां पे बहुत सारे तरह के कीबोर्ड्स होते हैं। एचपी का होता है, डेल का होता है, इंटेक्स का होता है, जेब्रॉनिक्स का भी होता है। तो अलग अलग तरह के कीबोर्ड्स वहां पे होते हैं। हो सकता है कि आप जिस कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करते हो वो कीबोर्ड वहां पे ना मिले, तो इसलिए मैं कहूंगा कि आप 2-3 तरह के कीबोर्ड्स ले ले और उन पे प्रैक्टिस करके जाए कि इससे ये क्वेश्चन रहे ही ना कि किस कंपनी का कीबोर्ड है। जिस तरह का भी कीबोर्ड मिले उस तरह के उस कीबोर्ड पर आप टाइप कर लीजिए। ऐसा होता है कि अगर आप चाहे आप किसी कंप्यूटर पे बैठ गए हैं तो उस पे दूसरे कंपनी का कीबोर्ड है तो आप बोलिएगा तो वो लोग चेंज कर देता है। तो इसमें ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आप 2-3 कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करके जाइए। ठीक। तीसरा है कि क्या कीबोर्ड के सारे कीज काम करते हैं, ये सन्नी भाई ने क्वेश्चन पूछा था। तो हाँ, कीबोर्ड के सारे कीज काम करते हैं। बैक स्पेस भी की काम करता है। सीआरपीएफ या दूसरे एग्जाम ऐसा होता है जिसमें बैक स्पेस की काम नहीं करता है, लेकिन एसएससी के सारे एग्जाम्स में बैक स्पेस की काम करता है। तो कीबोर्ड के सारे कीज काम करते हैं। राइट। ये क्वेश्चंस आप लोग के द्वारा पूछे गए थे। अब हम आप लोग के साथ अपना 2016 और 2017 के सीएचएसएल का टाइपिंग एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं। 2016 में मेरा प्री और डिस्क्रिप्टिव में अच्छा मार्क्स था, लेकिन टाइपिंग में क्वालिफाई नहीं होने के कारण मुझे जॉब नहीं मिल पाया। तो ये गलती आप लोग नहीं कीजिएगा। जो लोग भी सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं वो लोग शुरू से अगर 1-1 घंटा टाइपिंग करते हैं तो उनको टाइपिंग में कोई दिक्कत नहीं होगी। और जिन लोग को भी 2018 का टाइपिंग देना है वो लोग तो डेली 2-3 घंटा टाइपिंग जरूर करें, क्योंकि ये 10 मिनट का एग्जाम जो है आपके भविष्य को डिसाइड करेगा कि आपको ये जॉब मिलेगा या नहीं। तो इसको बिल्कुल हल्के में ना ले। आप लोग डेली जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके टाइपिंग करें। यहाँ पे हम लोग को मेंटली भी प्रिपेयर रहना पड़ेगा टाइपिंग के लिए, क्योंकि 10 मिनट के एग्जाम में बहुत सारी चीजें होती हैं। आपका अगर बगल वाला बहुत तेजी से टाइप कर रहा हो तो ये देखकर भी सुनकर भी आपका हार्ट बीट फास्ट होने लगता है और आप अंत में बहुत सारा एरर्स कर सकते हैं। तो इस चीजों से निपटने के लिए आप लोग को ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करने की जरूरत होगी। तो आप जितना ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी गलतियां कम होगी। इसलिए आप लोग ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें। हम लोग बात करते हैं कि उस दिन क्या होता है, क्या प्रोसीजर होता है टाइपिंग के दिन। तो सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। 3 डॉक्यूमेंट्स चाहिए। पहला मैट्रिक का सर्टिफिकेट या मैट्रिक का मार्कशीट, दूसरा इंटर का मार्कशीट और तीसरा
जो आप EWS या OBC सर्टिफिकेट है आपके पास, वो जो जनरल है उनको मेनली 2 डॉक्यूमेंट से ही काम चल जाएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाने के बाद 10 या 15 लोगों के ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाता है और टाइपिंग के लिए ले जाया जाता है। टाइपिंग में जब हम लोग जाते हैं तो वहां कोई भी कंप्यूटर या सीट हम लोग को अलॉट नहीं होता है, हम लोग किसी भी कंप्यूटर पे जाके बैठ सकते हैं। आप लोग देखिए कि कौन सा कीबोर्ड पे, किस टाइप के कीबोर्ड पे आप प्रैक्टिस किए हैं, उस टाइप के कीबोर्ड वाले कंप्यूटर पे आप बैठ जाइए। और अगर नहीं भी किसी दूसरे कंप्यूटर पे भी बैठ गए हैं तो आप लोग अगर बोलते हैं उनको तो वो लोग चेंज कर देते हैं कीबोर्ड। फिर 2 मिनट का डेमो टेस्ट होता है। डेमो टेस्ट इसलिए होता है कि आप चेक कर ले कि आपका कंप्यूटर सही से काम कर रहा है, कीबोर्ड सही से काम कर रहा है। 2 मिनट का इसलिए डेमो टेस्ट हो जाता है। डेमो टेस्ट हो जाने के बाद हम लोग को एक सीट दिया जाता है, मेन सीट, जिसको देखकर हम लोग को कंप्यूटर स्क्रीन पे टाइप करना होता है। और कुछ लोगों ने पूछा था क्या इसे ऑनलाइन टाइप करते हैं, तो नहीं, उनका एक अपना सॉफ्टवेयर होता है जिस पे हम लोग टाइप करते हैं। फिर जब वो लोग स्टार्ट बोलता है तो हम लोग टाइप करना शुरू करते हैं और 10 मिनट में पूरा टाइप कर लेते हैं। टाइप हो जाने के बाद कुछ देर तक वो पूरा टेक्स्ट हम लोग को दिखाई देता है, तब हम लोग मिला सकते हैं कि क्या हमने सही टाइप किया है, क्या गलत। और जो हम लोग टाइप किए हैं उसका प्रिंट आउट लेकर वो हमारे पास आते हैं और हम लोग देखते हैं कि हाँ वही चीज है जो हमने टाइप किया है, और साइन करके हम लोग उनको वापस देते हैं। तो यही पूरा प्रोसीजर होता है। अगर आप लोग को कोई क्वेरी है, कुछ क्वेश्चंस है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछिए। और ऐसे ही वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन जरूर दबाइए। धन्यवाद।